आज है 12 फरवरी 2026। काउंट ओवर 7 सर का नीचे वाला चीची हाउस कंडीशन एरिया। सुबह मैं रोटी धरना भूल गया था, मैं शाम को आया हूँ भाई, 4-5 का टाइम हो रहा है। अब मैं रोटियाँ रखता हूँ, मैं सुबह लेट हो गया था तो मैं रोटियाँ रखना चालू करता हूँ। ओके गाइस, काउंट ओवर 7 सर का नीचे वाला चीची हाउस, ऊपर वाले चीची हाउस को रिफिल करना पड़ेगा। नीचे तो फिर भी रोटियाँ बची हुई हैं, अभी मैं रिफिल करना स्टार्ट करता हूँ गाइस। ओके सो गाइस, ये देख लो, ये कर दिया मैंने खाना रिफिल। काफ़ी अच्छी खासी रख दी है मैंने रोटी, 2 रोटी रख दी है। यहाँ पे पानी को भी अच्छे से साफ करके धो के भर के रख देते हैं, ठीक है ना यार। सो गाइस लव यू ऑल, थैंक्स फॉर वॉचिंग। भाई अब मैं भी खाना खा लेता हूँ, मुझे ऊपर वाली चीज़ें हाउस रिफिल करने जाना है यार। मेरे पेट में दर्द हो रहा है, सुबह से खाना नहीं खाया, मैं भी चलता हूँ यार। ओके गाइस लव यू ऑल, थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय। अरे कहाँ गया?